अस्सलाम वालेकुम। लाहौर से जुबैर भाई ने ये बैट भेजा है जी। तो चले चेक करते हैं कि बैट की क्या कंडीशन है। वुड इस बैट की कोकोनट वुड है जी। और काफ़ी रफ कंडीशन में है। मुझे तो लग रहा है कि काफ़ी पुराना बैट है। फ्रंट और बैक दोनों जगह से ब्रोकन है। चलें जी, करते हैं इस बैट को भी रिपेयर।